अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कलीमुल्लाह फ़रत और आप देख रहे हैं कलीम ऑटो चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में चैन लॉक किस टाइम पर तब्दील करना चाहिए इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। ये देखें, ये चैन लॉक टूटने वाला है, तो इसको तब्दील करने का तरीका भी हम दिखाएंगे और आपको बताएंगे भी इसको किस टाइम पर तब्दील करना चाहिए। तो अगर हम इसको टाइम पर तब्दील नहीं करेंगे तो दौरान सफ़र ये चैन लॉक टूट सकता है। हमेशा आप याद रखें, किसी भी बाइक हो चैन कभी भी नहीं टूटता, इसका हमेशा लॉक ही टूटता है। तो टूटने से पहले इसने वार्निंग देनी होती है, इसमें से टिक टिक की वक्फे से टिक टिक की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। तो अगर इस तरह की आवाज़ आपकी बाइक में भी है तो आपको चाहिए फ़ौरी इस चैन लॉक को तब्दील करवा लें। आवाज़ आने के बावजूद भी अगर आप चैन लॉक को तब्दील नहीं करवाएंगे तो फिर इसका टूटना लाजमी हो जाएगा। तो जब ये टूटेगा तो आपको किसी भी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो जितने भी बाइक यूज़र हैं ऐसी चीज़ों का ख़ास तौर पर ख्याल रखें। तो कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जो ख़राब हो भी जाएँ तो बाइक चलती रहती है, लेकिन अगर चैन लॉक टूटेगा तो आपकी बाइक वहीं पर ही रुक जाएगी। दोस्तों अगर आप ऐसी वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे चैनल को फॉलो करें और वीडियो को लाइक करें ताकि ऐसी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे।